अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं सब दोस्त, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, आज हम डाटा केबल और एक एग की मदद से एक ज़बरदस्त चीज़ बनाने जा रहे हैं। तो वीडियो आपने स्किप नहीं करनी, वीडियो पूरी देखनी है। सबसे पहले हम अपने एग को बिना तोड़े अंदर वाला हिस्सा है वो ख़ाली करेंगे। तो ये देखिए, मेरे पास एक सुई है, इसको मैं ऐसे इसमें इंजेक्ट करके, ये देखिए मैंने इसमें होल कर दिया। अंडे एग में ऐसे हमने होल करना है। एहतियात से एग को बिना तोड़े इसको ख़ाली करना है अंदर से। तो गाइस, फाइनली एग हमने अंदर से ख़ाली कर लिए। देखिए, इसी तरह आपने करना है, एहतियात से एग को तोड़ना नहीं है। ये करने के बाद आपने डाटा केबल, कोई भी जो आपके पास ख़राब चार्जर हो, उसकी आपने लेके और इसकी यहाँ पे 4 से 5 वायर, उनमें से आपने 2 को छोड़ के बाकी सारी आपने कट करनी है। ये भी आपने चेक करना है पहले, किसी चार्जर पे लगा के आप चेक करेंगे। जिन 2 वायर में करंट आ रहा है उनको छोड़ के बाकी आप सारी वायर को कट करके इस तरह इसको छोटा कर लेंगे। उसके बाद हम इसको बल्ब से जॉइंट करेंगे। ये देखें, रेड वाली वायर हमने इसकी बैक साइड पे लगाई है और दूसरी माइनस जो है वो इसकी होल्डर की साइड पे लगाई है। ये हमारे पास फोम इंसुलेटर है, इसको हम इस तरह यहाँ पे लगा के यहाँ टेप लगा देंगे। ये देखें गाइस, अब ये इस एग के अंदर फिट होके जा रहा है। जब ये एग के अंदर ऐसे फिट हो जाए तो आपने उतनी टेप लगानी, इससे ज़्यादा टेप नहीं लगानी। इस तरह से हमारे पास ये एग इंडिकेटर रेडी हो चुका है। ये देखिए, अब इसमें प्ले भी नहीं है। मैंने इसको पहले उनके ऊपर टेप लगाई ताकि ये इसके अंदर फिट हो जाए, और बाद में एग के ऊपर थोड़ी साइड में टेप लगा के इसको ऐसे फिक्स कर दिया। फाइनली हमारा इंडिकेटर रेडी हो चुका है। इसको हम चार्जर के अलावा लैपटॉप वगैरह पर भी इसको ऐसे लगा सकते हैं, और ये देखिए कितना ग्लो कर रहा है। तो इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।